हेलो फ्रेंड्स, क्या आप भी खर्राटों से परेशान हैं? अब खर्राटों से तो सभी परेशान होते हैं, वो चाहे खुद के हों या फिर दूसरों के। तो फ्रेंड्स, खान पान में थोड़ा सा बदलाव आपको खर्राटे की समस्या से आराम दिलाने में मदद कर सकता है। आइए जानते हैं खर्राटे बंद करने के लिए किन फूड्स का सेवन हमारे लिए फ़ायदेमंद होगा। तो चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। पहला, ओमेगा 3 फैटी एसिड। खर्राटे बंद करने के लिए ओमेगा 3 की भरपूर मात्रा जिस भी खाद्य पदार्थ में पाई जाती हो उसका सेवन करें, जैसे चिया सीड्स, अलसी, अखरोट, सैल्मन, मछली आदि। दूसरा है अनानास। अनानास लाल और सफ़ेद रक्त कोशिकाओं को बूस्ट करके ब्लड सर्कुलेशन को बेहतर करता है, जिससे खर्राटे आदि की समस्या नहीं होती और नाक में सूजन की संभावना भी कम हो जाती है। तीसरा है अदरक। अदरक में मैग्नीशियम, पोटेशियम और जिंक जैसे मिनरल्स पाए जाते हैं, जो ब्लड सर्कुलेशन को बेहतर करके खर्राटे आदि की समस्या को कम करने में मदद करते हैं। तीसरा है सेब। सेब में मौजूद पोटेशियम खर्राटे बंद करने में मदद कर सकते हैं। सेब का सेवन करने से ब्लड वेसल्स बेहतर काम करते हैं, जिससे खर्राटे की समस्या से राहत मिलती है। अगला है हल्दी। दूध हल्दी की तासीर गर्म होती है। यह शरीर में ब्लड सर्कुलेशन को बूस्ट करता है। रात में सोते समय होने वाले खर्राटे की समस्या को दूर करने के लिए हल्दी का दूध पिया जा सकता है। अगला है खजूर। खजूर तासीर से गर्म होता है और शरीर में गर्मी पैदा करता है। दूध में भिगे हुए खजूर खाकर सोने से खर्राटे बंद करने में मदद मिलती है, जो सेहत के लिए बहुत ही फायदेमंद होता है। तो फ्रेंड्स, इन खाद्य पदार्थों के नियमित सेवन से आप खर्राटे की समस्या से आराम पा सकते हैं। सेहत से जुड़ी और भी तमाम जानकारियों के लिए आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करिए। हमारी जानकारी अच्छी लगी है तो प्लीज़ कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताएं। हमारी वीडियो देखने के लिए आपका धन्यवाद।